Hi guys, good afternoon. My name is Narendra Kumar. Welcome to our channel, Unacademy Students World. How are you? And ये बताओ, मैंने एक error detection series start किया हुआ है रात को 9 बजे, 9 to 10. I hope you are attending that series. Very important for all exams actually. Whether it's a pre-exam, mains exam, RBI, SBI, IPS, कोई सा भी exam हो, ये हर चीज़ में benefit करने वाला है. So make sure you follow every night. Inform all your friends, okay? And today's topic is all about idioms. Okay, most of you are confused actually. In SS exam, okay, बहुत सारे idioms पूछे जाते हैं. But when it comes to bank exams, पहले इतना नहीं आता था. But last 1 year से 2 years से क्या हुआ है, bank exams में idiom based question आने लगे हैं. Those are the new pattern. I will tell you later on. Okay, the real question based on idioms. But right now, I'm going to teach you the basic steps. The important idioms, the tricky idioms, or some idioms that you have never heard of actually. Okay, so इसमें जितना भी idiom पढ़ाने वाला हूँ बहुत important होने वाला है आपके लिए, trust me. ठीक है, I will teach you I think somewhere around 150 idioms, and there is a possibility you will get the idioms from out of these 150. ठीक है, I will teach you 200 phrasal verbs and let's say 150 or 200 idioms. 200 not a big deal. You will get 4-5 marks based on idioms and phrases. Alright, so every day, 12 baje se 12 to 1, new pattern question including vocabulary, including phrasal verbs, idioms, and then parajumbles, paragraph completions, summary of the paragraph, inference, statement, all these questions. Guys, go to my playlist, always, always check my playlist. If you are comfortable in any topic, just click on the video, start watching. Okay, and make sure you subscribe or save my playlist. Okay, so this is our wonderful team. An Academy Studio team, follow all these wonderful educators, okay? We teach here on an Academy Studio World YouTube free, and then we have our PAD program, okay? You know the PAD program, it's very dedicated, okay? And dedicated in a sense, like 2 hours, 1 hour dedicated class to the point, okay? And there is no distraction, okay? So make sure, okay, you are preparing parallel, you are studying parallel, watching the videos like YouTube and PLUS program. ठीक है, ध्यान रखना, बिकॉज आप तब तक प्रिपेयर नहीं हो जब तक आपका सिलेक्शन नहीं हो जाता. प्लीज, मोस्ट ऑफ यू आर मिस्टेकन, ट्रस्ट मी, दैट्स वाई आपका सिलेक्शन डिले हो रहा है. यू थिंक कि एक बार कोचिंग कर लिया, क्लास कर लिया है, एंड वी आर डन, कोर्स कंप्लीट. कोर्स कंप्लीट से आपको ग्रेजुएशन का डिग्री मिलता है. यहाँ पे 1000 टाइम प्रैक्टिस करना पड़ता है बॉस, ओके? अगर आपका प्रैक्टिस हो गया है तो आपका सिलेक्शन हो जाना चाहिए था अभी तक. ठीक है, इफ यू आर नॉट एबल टू क्वालिफाई द कट ऑफ्स इवन, ओके, दैट मीन्स समथिंग इज रॉन्ग. सो यू नीड टू कीप डूइंग इट एवरी डे, जब तक फाइनल सिलेक्शन आ जाए, क्लासेस में बैठे रहो. ऑलराइट, ओके, चलो स्टार्ट करते हैं. यस, दिस इज माय प्लेलिस्ट वाला है, देखो, अप्रोच टुवर्ड्स बेसिक इंग्लिश, एक प्लेलिस्ट है मेरा. सेकंड प्लेलिस्ट है हमारा न्यू पैटर्न इंग्लिश. ऑलराइट, न्यू पैटर्न इंग्लिश, प्लीज उससे उसको देख लो जा करके, और ग्रामर वाला पार्ट 9 to 10 ग्रामर, 12 बजे we have new pattern questions. All right, okay, I'm going to conduct special classes very soon, okay, on Unacademy Plus. These classes are free for all. You don't have to pay money for special classes, so you can watch those special class. You can watch YouTube free, yes, on Plus program be I will conduct the free class as well. So at least unko to watch karna hi karna, theek hai, main timing rakhunga 3 to 4 PM, sabko inform kar dena. My YouTube timing is 12 PM and 9 PM, you know the story. Okay, guys, this is my profile. Again, Naren Kumar. इसको आप follow कर लेना once you subscribe to an Academy Plus. Follow this profile so that you will get all the courses, you know, all the notifications. Yes, this is my course name. Right now, I'm teaching this one course on new pattern grammar error. ठीक है, IPSPO. If you are on Plus ना, please use this. Okay, watch this. Completely follow करो. Conditional sentence, inversion, parallelism, modifiers, superfluous, then noun, pronoun, conjunction, बहुत कुछ तो है बॉस. ठीक है, there is so much to learn, so be excited all the time. And then I have another course. ये वाला मेरा चलता है 7 to 8 PM daily. और इससे पहले वाला ये हमारा, ये चलता है मेरा 5 to 6 PM daily. तो guys, इसको watch करो. Clear? Yes, the हाँ, देखो important announcement, आपको सबको पता चल गया है कि ये free trial. ठीक है, दिस इज टू इनकरेज यू, याद रखना. ठीक है, आपको इनकरेज करने के लिए ये सब किया जा रहा है. 7 डेज कंप्लीटली फ्री, यू कैन एक्सेस एनी UPSC, SSC, बैंक,
वो जो भी आपका गोल है, पर्पस है, आप उसको जाकर के सब्सक्राइब कर लो 7 days तक. एनी एजुकेटर, एनी सब्जेक्ट वॉच, ठीक है, एंड लर्न कि हम लोग कैसे पढ़ाते हैं, कैसे चलता है, सब कुछ सीखने को मिलता है कि नहीं, ठीक है. तो घर बैठे आप लोग अपना पूरा ट्रेनिंग पूरा कर सकते हो, जॉब ले सकते हो, घर से जाना भी नहीं है. यू कैन सेव द मनी गोइंग टू दिल्ली, ओके, गोइंग टू एनी प्लेस इन द बिग सिटी फॉर कोचिंग. ऑल राइट. एंड द फनी थिंग इज द 4500 फॉर 1 year फॉर बैंक. कैन यू बिलीव दिस? देर इज नो वे कि आपको 4500 में घर बैठे क्लासेस मिल जाएं. ठीक है, डाउनलोड करो ऐप को और स्टार्ट हो जाओ. ठीक है, ऑल राइट गाइज, ये मेरा कूपन कोड है, मेरा कूपन कोड जरूर याद रखना, नरेन लाइव. ठीक, चलो NARN नरेन लाइव. चलो, अब मैंने ये सीरीज स्टार्ट किया हुआ है सबके लिए. ठीक है, तो एवरी संडे वी मेक अ शॉर्ट वीडियोज सो दैट यू कैन वॉच इट क्विकली एंड लर्न. ठीक है, तो मैंने पहले एक वीडियो बना दिया है 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट idioms. तो फिर मैं देन आई कम अप अगेन 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट वाला पार्ट टू पार्ट थ्री लेके आ जाऊंगा. तो फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी पढ़ा दिया, प्लीज सर्च इट 50 मोस्ट इंपॉर्टेंट idioms अनअकैडमी स्टूडियो वॉल्ट. पार्ट वन आपको मिल जाएगा, वॉच कर लेना. टुडे इज द पार्ट टू, स्टार्ट करें. ऑल राइट, एंड मेक श्योर यू शेयर दिस वीडियो विद एवरीवन. आप भी सीखो, दूसरों को भी सिखाते हैं. चलो, बैंकर्स आवर. ठीक है, एंड वन मोर थिंग. ठीक है, आई विल बी लाइव इन कमेंट सेक्शन, सो प्लीज लेट मी नो कि डू यू नो दिस idioms, यस और नो. आर यू हर्डिंग, ठीक है, रीडिंग दिस, स्टडिंग दिस idioms वेरी फर्स्ट टाइम? ओके, प्लीज लेट मी नो. इफ यू नो इट, लेट मी नो. आई वॉन्ट टू नो कि आप लोग कितना अवेयर है, कितना आप जानता है. ठीक है, ऑल राइट. बैंकर्स आवर्स, तो बैंकर्स आवर्स, ठीक है, इसका मतलब होता है शॉर्ट वर्क आवर्स. अब आप सोचोगे सर बैंक में तो बहुत जॉब करना पड़ता है. आई नो बट दैट्स ए idiom. ओके, बैंकर्स आवर्स मीन्स शॉर्ट आवर्स. तो देखो, हिज बिजनेस डूइंग वेल, ही कैन जस्ट कीप बैंकर्स आवर्स. ठीक है, एक बंदा है, उसका बिजनेस मस्त चल रहा है, घर बैठे बैठे करोड़ों रुपए का उसका बिजनेस उतरता है, तो उसको 8 घंटे 10 घंटे ऑफिस में बैठने की जरूरत नहीं है. ठीक है, ही कैन जस्ट सिट रिलैक्स प्ले पबजी. ठीक है ना, जस्ट गो टू ऑफिस फॉर 2 hours ओनली. बैंकर्स आवर्स मीन शॉर्ट आवर्स. क्लियर एवरीवन? हेलो, माय फ्रेंड ओन्स हिज ओन कंपनी एंड वर्क्स बैंकर्स आवर मोस्ट डेज. खुद की कंपनी है, जब चाहो तब काम करो. गॉट माय पॉइंट गाइस? फर्स्ट क्लियर, बैंकर्स आवर्स. ऑलराइट, हाँ, एक्चुअली दीज डेज आई एम वर्किंग 15 to 16-17 hours a डे. तो बैंकर्स आवर्स तो मेरा नहीं हुआ, मेरा लगता है लेबर्स आवर हो रहा है. माय इज लेबर्स आवर, देयर इज नो सच idioms एज लेबर्स आवर्स. ठीक है, आई जस्ट मेड अप. ओके, नेक्स्ट, पिरामिड स्कीम. या दिस इज वेरी फनी एक्चुअली, पिरामिड स्कीम. बी केयरफुल गाइज, यू नो द पिरामिड स्कीम? ठीक है, याद है, ऐसे लेयर्स होती है हमारी. आपने सुना होगा कि एक ऐसा स्कीम आता है गांव में, अपने विलेज में या शहरों में, कि ओके, आप 3 बंदों को लेके आओ, 3 बंदे 3 बंदों को लेके आएंगे, वो 9 बंदों के लेके आएंगे, ऐसे एक पिरामिड बन जाता है. एक टॉप पे बंदा बैठा है, उसके नीचे एसोसिएट्स, सबॉर्डिनेट्स, देन सबॉर्डिनेट्स, देन सबॉर्डिनेट्स, देन सबॉर्डिनेट्स, और एवरीबडी इज इन्वेस्टिंग मनी, और टॉप वाला बंदा पैसे लेके भाग जाता है. ठीक है ना, सो दैट इज कॉल्ड पिरामिड स्कीम. आपके ऊपर एक बॉस, उस बॉस के ऊपर बॉस, बॉस के ऊपर बॉस, और टॉप पर एक बॉस होता है. तो वी कॉल इट पिरामिड स्कीम. ऑलराइट, सो पिरामिड स्कीम आता है, आप समझ जाओगे ना आप लोग. ओके, अ पिरामिड स्कीम इज अ बिजनेस, प्लीज रीड, मैं साइड हो जाता हूँ. अ पिरामिड स्कीम इज अ बिजनेस नो मॉडल वेयर पीपल गेट मनी फॉर एनरोलिंग अदर पीपल इन टू स्कीम. अदर पीपल एट द टॉप ऑफ द पिरामिड विल मेक मच मनी बिकॉज द पीपल एट द बॉटम ऑफ द पिरामिड आर इन्वेस्टिंग मनी. ठीक है ना, ओके, चलो ये रीड करते हैं. सेवरल पीपल वेंट टू जेल बिकॉज ऑफ द इलीगल पिरामिड स्कीम. गॉट माई पॉइंट? समझ में आ गया सबको? ओके, मैनी पीपल लॉस्ट मनी वेन पिरामिड स्कीम दैट दे हैड इन्वेस्टेड कोलैप्स्ड. पिरामिड स्कीम कोलैप्स्ड, क्लियर, याद रखना. ओके, तो चलो रिवाइज करते हैं. फर्स्ट क्या था? बैंकर्स आवर, शॉर्ट आवर्स. पिरामिड स्कीम, फर्जी स्कीम, फर्जी स्कीम. ओके, स्टे केयरफुल. क्लॉक एंड डैगर, ये क्या स्टोरी है? क्लॉक एंड डैगर, अब चेक करते हैं. इन्वॉल्विंग सीक्रेसी एंड प्लॉटिंग, सीक्रेटली. ठीक है ना, वन पर्सन सीक्रेटली, जैसे टेररिस्ट क्या करते हैं सीक्रेटली, स्लीपर सेल्स सीक्रेटली, दे लिव इन अ कंट्री इन इंडिया. ठीक है, एंड दे सीक्रेटली कीप डूइंग बिजनेस, दे कीप ट्राइंग टू लाइक डैमेज इंडिया से स्प्रिट. ओके, वो अटैक करना चाहते हैं, तो दैट इज कॉल्ड क्लॉक एंड डैगर. सीक्रेटली जो काम करते हैं हमारा, क्लॉक एंड डैगर ऑपरेशन. कैसा ऑपरेशन था वो? सीक्रेट ऑपरेशन था, क्लॉक एंड डैगर, याद रखोगे. ऑलराइट, आई एम टायर्ड ऑफ ऑल दोज
I am tired of all these clock and dagger meetings. ठीक है ना, नेताजी सुभाष चंद्र बोस एट दैट टाइम, ठीक है, ही यूज टू हैव क्लॉक एंड डैगर मीटिंग्स सीक्रेटली, बिकॉज वो अपनी एक आर्मी बना रही थी, रिमेंबर, हिस्ट्री तो सबने पढ़ा हुआ है, तो सीक्रेट मीटिंग्स, समझ गया, यू गाइस हैव सीक्रेट मीटिंग्स टू इन द पार्क, ओके, ऑलराइट, द स्पाई वॉज इन्वॉल्व इन द सम क्लॉक एंड डैगर ऑपरेशंस, तो क्लॉक एंड डैगर क्लियर, सीक्रेट सीक्रेट सीक्रेट, ये बड़ा मस्त है मेरा, ये मेरा फेवरेट वाला है, ठीक है, एयर वंस डर्टी लाइनन इन पब्लिक, एयर वंस डर्टी लाइनन, लाइनन होता है कपड़ा वैसे तो, ठीक है, इन पब्लिक, पता ये क्या ना है, ठीक है, यू आर ट्रैवलिंग इन अ मेट्रो, इन ऑटो, ठीक है ना, और इन एरोप्लेन, कहीं पे भी जाओ, टू लेडीज टू गर्ल्स, मोस्ट ऑफ द टाइम गर्ल्स, ऑफकोर्स गाइज ऑल्सो गॉसिप, बट मोस्ट ऑफ द टाइम गर्ल्स, दे कीप टॉकिंग अबाउट, ठीक है, देमसेल्व्स, ओके, टू ईच अदर, keep gossiping and they tell my husband do that, my husband did that, okay, the padosi uncle ye wo bla, my sasuma, my mother-in-law, samajh gaya na story, so when they gossip na and they reveal all their secrets, theek hai, imagine a story, there is a metro going on, okay, there are two ladies, two girls talking, theek hai, and there are 20 guys, people around them, theek hai, whatever is they are talking and gossiping about their family, all those 20 guys know what's happened, what happened 20 years ago, what is happening right now, what is going to happen in their life, theek hai, so this is called, theek hai na, to air one's dirty linen in public, apne ghar ki apne secret sabko bata dena, matlab wo bata nahi rahe but log sun rahe, because wo publicly baat kar rahe, they are talking publicly, okay, to discuss one's private quarrels problems in front of others, dusron ke samne apni apni baatein karna, so that is called, ठीक है, वंस डर्टी लर्न इन पब्लिक, द मैन डज नॉट लाइक हिज वाइफ टू एयर हिज डर्टी लर्न इन पब्लिक व्हेन दे आर विद फ्रेंड्स, द मैन डज नॉट लाइक एट ऑल व्हेन हिज वाइफ एयर्स डर्टी लर्न इन पब्लिक विद अदर फ्रेंड्स, क्लियर, रीड दिस, पीपल हैव एन अननेचुरल फिक्सेशन एट द पर्सनल लाइफ ऑफ सेलिब्रिटीज, सेलिब्रिटीज, आलिया, रणबीर कपूर, दीपिका, रणवीर सिंह, गॉट माई पॉइंट, शाहरुख खान, व्हाट्स हैपनिंग विद दीज गाइज, तो लोगों को बस उनकी पर्सनल लाइफ में घुसने का होता है, डोंट सी व्हाई दे शुड बी एक्सपेक्टेड टू एयर द डर्टी लाइन पब्लिक, ओके, सबको क्लियर हो गया बॉस, ठीक है, ऑलराइट, नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट हम लोग, गेट अलोंग ऑन ए शू स्ट्रिंग, शू स्ट्रिंग मतलब बहुत कम पैसा, नो मनी एट ऑल, बहुत कम पैसे पर जब होता है तो वो होता है अ शू स्ट्रिंग, टू मैनेज विद वेरी लिटिल मनी व्हेन यू आर इन कॉलेज ना, राइट नाउ, ऑफकोर्स आप सबका भी ऑलमोस्ट यही हालत है, ठीक है, आपकी पॉकेट में 500, 100, 2000, 10,000 रुपीस रहता है, बस दैट्स इट, ठीक है, तो यू गाइज आर लिविंग ऑन ए शू स्ट्रिंग, बट ठीक है, इन 3 मंथ, 6 मंथ और 1 ईयर, ठीक है, यू विल, योर अकाउंट विल बी इन द ब्लैक, इफ यू नो द ईडियम इन द ब्लैक प्लीज लेट मी नो, बिकॉज मैंने अभी अभी पढ़ाया था, ठीक है, 2 डेज बैक, 1 डे यस्टरडे, ठीक है, आई गेस, हाँ, तो आई हैड टू गेट अलोंग ऑन ए शू स्ट्रिंग ड्यूरिंग यूनिवर्सिटी, to get along a shoestring means to manage, कम बजट पर है ना हमारा, लिटिल मनी, ऑन अ स्ट्रिंग ऑलमोस्ट सेम स्टोरी है, ठीक है ना, ऑन अ वेरी लो बजट, दोनों ही सेम मीडियम है ऑलमोस्ट, डिफरेंट फ्रेंड, सो वी वेंट टू यूरोप ऑन ए शू स्ट्रिंग एंड वी इंजॉयड इट वेरी मच, द न्यूली बेड्स वर लिविंग ऑन ए शू स्ट्रिंग, समझा कि नहीं, न्यूली मैरिड कपल हैं लेकिन बहुत खर्चा हुआ है शादी में, पूरी दुनिया को दावत दिया उन्होंने लेकिन खुद, ठीक है, उनका अकाउंट इन द रेड हो गया, व्हाट डज दैट मीन व्हेन आई से इन द रेड, ओके, व्हेन यू विल बिकम एन ऑफिसर योर अकाउंट विल बी इन द ब्लैक, क्या मतलब है, प्लीज आंसर, आई विल चेक योर आंसर, ओके, तो ऑन ए शू स्ट्रिंग मीन्स नो मनी एट ऑल, क्लियर, व्हेन एवर यू सी दिस वर्ड याद आ जाएगा ना अपना अपना हालत, ओके, ये वाला बहुत आता है, हिट समवन बिलो द बेल्ट, हे यू नो द बॉक्सिंग राइट, बॉक्सिंग इन द रिंग, ठीक है, बिलो द बेल्ट, यू नो द बिलो द एरिया, बिलो द बेल्ट एरिया जो होता है, यू आर नॉट अलाउड टू हिट देयर, गॉट माई पॉइंट, तो वहां पर क्या है, वो फाउल हो जाता है, गलत हो जाता है, तो अनफेयर, अनफेयर, अनफेयर मीन्स, ओके, टू डू समथिंग अनफेयर और कोवार्डली वे, कोवार्ड जानते हो, कायर वाला, ठीक है, वेन यू डू समथिंग कोवार्डली, वेन यू डू समथिंग अनफेयर, दैट इज कॉल्ड टू हिट बिलो द बेल्ट, क्लियर, माई फ्रेंड वॉज हिटिंग बिलो द बेल्ट when he criticized me after I told him my true feelings,
ओके, जब मैंने उसे अपनी रियल बातें बताई तो ही हिट मी बिलो द हेल्ट, बिलो द बेल्ट. क्लियर? आई नो शी रियली वॉन्ट्स द प्रमोशन बट शी रियली हिट मी बिलो द बेल्ट वाई टेलिंग द बॉस अबाउट माई पर्सनल प्रॉब्लम्स. अनफेयर कर दिया उसने. शी वॉन्टेड प्रमोशन. आई वॉज सपोज टू बी प्रमोटेड बट सी हिट बिलो द बेल्ट और मेरी सारी प्रॉब्लम्स बॉस को बता दी. गॉट माई पॉइंट? ओके, सो नेवर नेवर हिट बिलो द बेल्ट. ओके, लूज वन शर्ट, लूज मनी. ओके, व्हेन यू लूज मनी प्रॉब्लम इन लाइफ वी कॉल इट लूज वन शर्ट. शर्ट उतर गया भाई. सलमान खान लॉस्ट अ शर्ट. ठीक है, उसके बाद बहुत पैसा आया, वॉज फैन फॉलोइंग बड़ी, बट दिस इज डिफरेंट स्टोरी. लूज वन शर्ट मीन्स लूज मनी. सलमान खान इज अ एक्सेप्शन. ओके, तो टू लूज ऑल मोस्ट ऑफ वंस मनी. द मैन लॉस्ट हिज शर्ट gambling and now he is in serious financial difficulty. When you gamble, IPL aa gaya, satta lagate hain. Okay, so when you do betting, theek hai, so there is a chance that you will lose your shirt. Okay, many investors lost their shirts when the market crashed ho gaya, sensex, nifty. Okay, then many investors, many people in India lost their shirts. Clear guys? Okay. ठीक है, you will get the PDF. So make sure आप PDF को मेरे ग्रुप से ले लेना. My group is Telegram. We have our official group as well. Official group कौन सा है हमारे पास में? Unacademy Studio Vault. Please search on Telegram app. Unacademy Studio Vault. Okay. And then I have my own. Just for all of you guys to share the PDFs and to clear all your doubts. English by Naren sir, N-A-R-E-N, Naren sir. ठीक है, join that. Ask all your friend to join that. Okay, and discuss problems, ask your doubts, and I will share all these PDFs as well. So let the learning begin. Invite everyone in my classes. Okay, I will take care of it. I will teach these stories. I will make a quiz on these stories. I will make sure कि आपको revision हो जाए. Okay, चलो. All right. Buy the seats of one's pants. ये वाला. ठीक है, ये सब टेढ़ी मेढ़ी चीजें हैं जो कि पॉपुलर हैं. ठीक है, इन पॉपुलर लैंग्वेज, तो दे माइट बी आस्ड इन आर एग्जाम्स. तो प्लीज इग्नोर मत करना, यू नेवर नो क्या आ जाए. एक एक मार्क से आप ऑफिसर बनेगा, रिमेंबर? ओके, तो बाय द सीट ऑफ वन्स पेंट्स बाय लक एंड विद वेरी लिटिल स्किल. तो व्हेन यू डू समथिंग बाय द सीट्स ऑफ वन्स पेंट्स, अपने पैंट की सीट से अगर कोई करता है दैट मीन्स वो लक से कर रहा है, स्किल नहीं है उसके अंदर ज्यादा. ओके, तो आई वॉज एबल टू कंप्लीट द कोर्स बट ओनली बाय द सीट ऑफ माई पैंट्स. आई कंप्लीटेड माई प्रोजेक्ट, माई कोर्स, बट ओनली बाय द सीट्स ऑफ माई पैंट. मतलब लक से किया. टैलेंट नाउ, लक यस. ओके, आई नो माई पेरेंट्स थिंक दैट आई एम जस्ट फ्लाइंग बाई द सीट्स ऑफ माई पेंट्स एवर सिंस आई ड्रॉप आउट ऑफ कॉलेज, बट आई जस्ट साइंड अप विद रिकॉर्ड लेवल एंड आई एम लॉन्चिंग माई सिंगिंग करियर. माई फादर थिंक्स दैट आई एम जस्ट, ठीक है, फ्लाइंग बाई द सीट्स ऑफ माई पेंट. मेरे पापा सोचते हैं कि बस मैं तो ऐसे लक से सब काम कर रहा हूँ, बट नो नो नो. ओके, आई एम डूइंग हार्ड वर्क एंड आई हैव साइंड विद द टॉप मोस्ट, ठीक है ना, म्यूजिक डायरेक्टर इन द वर्ल्ड. ठीक है, आई एम गोइंग टू क्रिएट माई ओन सॉन्ग. ऑल राइट, सो गाइज दिस क्लियर? प्लीज लेट मी नो. बाय द सीट ऑफ वन्स पेंट सबको क्लियर हो गया? ठीक है, मेक योर ओन एग्जाम्पल इन द कमेंट सेक्शन. मेक योर ओन एग्जाम्पल. ठीक है, इंगेज योर माइंड. प्लीज डू नॉट चिट चैट एट ऑल. ठीक है, यू आर वॉचिंग दिस वीडियो फॉर 30 मिनट एंड पता चला कि 20 मिनट सब चिट चैट करता रहा. ठीक है, सो प्लीज डोंट डू दैट. ओके, ऑल योर लाइफ यू हैव बीन डूइंग दैट on Facebook, on Orkut, on Instagram, pata nahi kahan kahan pe, you have been doing all that. So please stop chit-chat now. Now it is time to make our life beautiful. These are the stories that will make your life beautiful. Quant, reasoning and English. Current affair, banking awareness. That's it. Life will be beautiful for all of you. Okay. Wear the pants in one's family. Yeah, ye achha hai. When somebody wears the pants in the family means, बोलोगे सर सब लोग पैंट तो पहनता है, बट नो, दैट मीन्स कि somebody इज द इन अथॉरिटी.
Okay, suppose in your family, if your mom is everything, like she takes all the decisions, she makes all the decisions, okay, and everybody listen to her. So that means she wear pants in the family. Okay, wo saadi pehnti hai, but the idiom is she wears pants in the family. Okay, the woman wears the pants in her family and she's always telling her husband what to do. Okay, all right. Lisa certainly wears the pants in that family. स्पेशली वैसे तो जनरल मीडियम जनरल ईडियम है कि कोई भी डोमिनेट कर रहा है, ठीक है ना, जिसकी भी लीडरशिप है, बट दिस ईडियम इज यूज मोस्टली इन द केस ऑफ फीमेल्स, वुमेन के लिए आता है, वुमेन के लिए. टू बियर द पैंट्स इन द फैमिली मीन्स टू टेक ऑल द डिसीजन, टू लीड, ओके, टू बी द इंपॉर्टेंट पर्सन इन द फैमिली. ओके, ऑफ द कफ, चलो इसको भी डिस्कस करते हैं. ऑफ द कफ ये क्या है? विदाउट प्रिपरेशन. एक्सटेम्पर सुना है आपने? एक्सटेम्पर स्पीच, a speech without any preparation, that is called off the cuff. Okay, chalo, without preparation usually used when you are speaking. Jab aap ek lecture de rahe and you started the lecture without preparation, that is called off the cuff. Most of the company president, guys, most of the company president's remarks were made off the cuff. Most of the company president's remarks were made off the cuff. तो कंपनी वाले के जो प्रेसिडेंट बंदे ने जो रिमार्क्स किए वो क्या थे? बिल्कुल विदाउट प्रिपरेशन थे, रैंडम थे, एक्सटेम्पर थे. नेक्स्ट पढ़ो ये वाला. आर बॉस मेड अ ग्रेट ऑफ द कफ स्पीच, का मतलब है रैंडम स्पीच, नो प्रिपरेशन एट ऑल. अभी क्लियर? प्लीज लेट मी नो इफ सर 11 इज क्लियर. ठीक है. बेस्ट बिव एंड टकर, योर बेस्ट ड्रेस, योर बेस्ट ब्लेजर, योर बेस्ट ड्रेस. Okay, so that is called best bib and tucker. Bib and tucker means your best sari, best suit, best dress. Okay, tuxedo. Okay, na three-piece suit. Bahut sari stories hoti hain. One's best clothing. Okay, har kisi ka koi na koi t-shirt, shirt, you know, top. Kuch na kuch aapka favorite hota hai na. So this is the idiom for you. Next time, whenever you are around with your friends, use this idiom. Okay, you are in your best bib and tucker. She'll be like, hey, what? What happened? This is new clothing? No, this is an idiom. Best bib and tucker. The man wore his best bib and tucker to the meeting. The men were told to put on. Put on means phrasal verb. Put on means pehenna, to bear. The men were told to put on their best bib and tucker for the dinner dance. Your best dressing is called bib and tucker. Clear? Okay, next. Okay, have a bee in one's bonnet. Have a bee in one's bonnet. Ab ye kya kahani hai? Aao isko check karte hain. Theek hai? Sometime it happens, okay? Your mind is fixed on one idea. ठीक है, बस उसी पर फिक्स हो जाता है. यू कीप टॉकिंग अबाउट दैट आइडिया ऑल द टाइम. यू मीट योर पेरेंट्स, वही बात हो रही है. सिबलिंग, वही बात. गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, सेम बात. हस्बैंड वाइफ, सेम बात. ठीक है, अननोन पीपल, सबसे तुम एक ही बात किए जा रहे हो. मैं जिम जाएगा, मैं जिम करूंगा. आई एम गोइंग जिम. आई एम डूइंग शॉपिंग. आई हैव गॉट एवरीथिंग. आई हैव डन द, आई हैव टेकन द मेंबरशिप. ओके, आई विल मेक सिक्स पैक. आई विल बी द विराट कोहली. आई विल बी फिगर जीरो. गॉट माय पॉइंट ना? तो अगर तुम एक ही बात करते रहो हर किसी से, दैट इज कॉल्ड टू हैव अ बी इन वंस बोनेट. क्लियर? ओके, टू हैव अ फिक्स्ड आइडिया दैट स्टेज इन वंस माइंड. एक आइडिया जो आपके दिमाग में रह जाता है, that is called, right now you should have only one idea in your mind. IBPS, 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 SBI, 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 RBI, RBI, RBI. Okay, have a B in your bonnet. SBI, RBI, IPS. Okay, UPSC, SSC. All right. The woman has a B in her bonnet about starting a new business. Naya business start karne ke liye uske dimag mein ek fixed idea ho gaya. Guys, clear? Please make a sentence on this one. Okay, one more. Guys, one more. 14. All right. Hand in glove. ये तो आपने सुना हुआ है. I think you know this. अच्छा, hey, once this session is over, please let me know. This is a recording session, of course. Every Sunday, 30 minutes video. These are recorded. I want to know one thing. आप में से ये idiom है, like 17, 18 मेरे पास है, 15. इसमें से कितना आप जानता है? Out of 15, तुम कितना जानते थे? Clear? Okay. तो हैंड एंड ग्लव, वेरी क्लोज विथ समवन, पॉलिटिशियंस,
the bureaucrat, the IAS officer and the businessman. They are all hand in glove. Sab mile jule log hain. Okay, politicians, bureaucrats and Ambanis. I mean, it means anyone. Chahe wo koi bhi ho, Singhani, Ambanis, Malhotras. They are all hand in gloves. Okay, the supervisor and manager work hand in hand, glove, hand in glove to create a positive atmosphere in the company. They were working hand in glove with our enemies. If somebody, our enemy is, let's say, the terrorist guy, okay, in Pakistan, Afghanistan, anywhere, in Bangladesh, Sri Lanka, okay, if somebody is working hand in glove with the terrorist means, usko galat tarike se support kar rahe hai. Okay. Chalo, one more kar lete hain. Fir then again, in next Sunday, I'll create one more video. And one more thing, Sahi, tonight, raat ko, theek hai, 9 baje, theek hai, I'm going to teach important grammar rules. I have started this series, please watch. 17 most important grammar rules, you will get my video. Please search on YouTube. 11 most important grammar rules, 9 most important grammar rules. Okay, and if you can't find the video, please write Unacademy Studio Vault at the end. In the search, you will get my video. And the last video was 5 most important grammar rules. Please watch. Those are not 5 rules, those are 5 numbers in various exams. Trust me, I'm going to teach almost 100 rules. They will change everything about you. Okay, so please watch. These are the short videos. Smarty pants. There is one guy who's always like, you know, giving the idea of being smart. Matlab hamesha smart appear karta hai wo. Theek hai? So a person who is annoying because he or she always has an answer for something or seems to know everything. Ek banda hota na, har cheez pe usko bolna hota hai. Smarty pants. He or she got opinion on everything. That guy is smarty pants. He's stupid. He's annoying. Okay. He might be true on or I don't know, correct or incorrect, but he's a smarty pant. So please never be a smarty pant. All right. Okay. So these were the 15 idioms. Please inko yaad kar lena, memorize and share with everybody. Okay. I will discuss remainder on later on. Theek hai? So guys, this is my coupon code Naren Live. Theek hai? Go for it. Naren Live, NARENLIVE, Naren Live for 10% discount. See you on Plus. Abhi se decision le lo so that baad mein pashtana ho. You know this, ki you will learn everything because you have watched my previous videos. But I know, we believe that YouTube is free, yahin pa kar lete hain. Do not make this blunder. Trust me, YouTube is just for the revision. Okay, for concept plus revision, join those course. One last time, you will never regret. All the best. See you tonight with the most important grammar rules and every day, 12 in the afternoon. Okay, night in the 9 PM. 9 PM in the night. Clear, guys? Milte hain. Keep reading newspaper. Keep attending mock test. And keep attending our classes. All the best. Keep reading.